हाय गाइस, वेलकम टू माय चैनल। बस आज है जन्माष्टमी, तो अभी मैं हो चुका हूँ रेडी। आप देख सकते हो बाकी लोग हो रहे हैं रेडी। बस अभी हम जा रहे हैं जन्माष्टमी देखने और कृष्ण जी के मंदिर में घूमने के लिए। आप बने रहिए हमारे साथ। मैं अभी दिखाता हूँ अभी ना, भाई देख सकते हो पीछे। हाय गाइस, हैप्पी जन्माष्टमी। एंजॉय एक, करें। एक बंदा और जो अभी रेडी हो रहा है। हेलो गाइस, वेलकम टू माय चैनल। हेलो फ्रेंडा, शिवानी बोलते हैं हेलो फ्रेंडा। तो अभी जा रहे हैं मंदिर। तो भाई इस वीडियो को देखने के लिए बने रहिए हमारे साथ। वीडियो में मिलते हैं आगे। हमारा ब्लॉग बहुत छोटा होता है, बट व्यूज हमें ज्यादा चाहिए, प्लीज पेमेंट आवाज तो मैं बोलूंगा तो मेरी आवाज आएगी। हेलो गाइस, अभी हम जा रहे हैं संगम विहार। तो अभी हम यहाँ से पकड़ेंगे ऑटो और वेट करते हैं ऑटो को। यहाँ सब देख सकते हो, अभी हम मेन रोड पे आ चुके हैं। मेरी आवाज आई। गाइस, अब हम लोग जा रहे हैं घर, क्योंकि हम लोग अपने मामा के घर आए थे। मेरे मामा ये रहे, हम लोग ऑटो का वेट कर रहे हैं। मेरी मौसी ये रही, मेरी मौसी ये कैमरे में आती ही नहीं है। जा रहे हैं गाइस हम लोग। बाय। अभी हम जा रहे हैं ऑटो लेने के लिए आगे। ऑटो मिलेगा ब्रिज, जो आपको ब्रिज दिख रहा है, वहां से लेंगे ऑटो। हम चलेंगे बस स्टैंड आ गई है। या तो हम ऑटो में जाने वाले हैं या फिर हम बैठेंगे बस के अंदर। यहाँ भी जन्माष्टमी सेलिब्रेट कर रहे हैं लोग। आप देख सकते हो कितनी भीड़ है यहाँ पे ना। हम चलते आगे की तरफ, आगे पहला है। बस अभी आप देख सकते हो हर जहाँ पे मंदिर मिलेगा आपको, वहीं पे जन्माष्टमी सेलिब्रेशन कर रहे हैं लोग ना। आ रहे हो भाई। फाइनली हमारी हमें ऑटो वाला मुंशी का है, देख सकते हो ऑटो वाला आ गया। भाई पहले से बोल छोड़ देना 60 रुपए में यार, टूट रहा है ना भाई। आप मान लो ना मेरा बात। भाई अभी हम बैठ चुके हैं भाई के ऑटो। दिख नहीं रहा भाई, काले काले दिख रहे हैं भाई। बहुत मशक्कत करनी पड़ी हमें भाई को मनाने के लिए ना, तब जाके वैन ऑटो स्टार्ट किया। वैसे अभी जा रहे हैं घर, एक्चुअली घर जा रहे हैं। दीदी के जा रहा हूँ। हमने ले लिया है ऑटो घर के लिए। घर से हम लोग जाएंगे पूरी फैमिली के साथ। मीन सभी हम लोग ना अपने मामा के आए थे अपनी मौसी को लेने, तो अब हम लोग जा रहे हैं घर। अपनी मम्मी पापा बड़े मम्मी सबको लेके हम लोग जाएंगे मंदिर। तो हम लोग सबसे मंदिर में मिलते हैं। आप सबसे अच्छे से देखेंगे कि जन्माष्टमी हमारे यहाँ बहुत अच्छे से सेलिब्रेट की जाती है। दिल्ली का क्राउड देखो। गाइस आप देख सकते हो अभी हम आ चुके हैं कृष्ण जी के मंदिर। और मेरे पीछे देख सकते हो कितनी भीड़ है। 12 बज चुके हैं, कृष्ण जी का जन्मदिन मना चुके हैं और कृष्ण भगवान का हम केक भी काट चुके हैं। आप देख सकते हो मेरे पीछे कितनी भीड़ है गाइस, बहुत ही ज़्यादा भीड़ है। बहुत आनंद हो रहा है भाई साहब, बहुत ही ज़्यादा। सभी को हैप्पी कृष्ण जन्माष्टमी गाइस। भाई सभी हम आ चुके हैं बाहर। आगे हमारी पलटन। अच्छा ये क्या हो गया भाई? पानी भर गया गंदे वाले, बारिश आ चुकी है। अभी 50 मिनट अभी हम जा रहे हैं घर।